हेलो मेरे प्यारे दोस्तों, आज हम आपके यहाँ सानवी नाम की सबसे बेहतरीन आलेबी शायरी। अगर शायरी के क्लाइन भी आप लोगों को पसंद आएगी दोस्तों, तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर कीजिएगा। तो चलिए दोस्तों, बिना देर किए हुए इस शायरी को स्टार्ट करते हैं। हमारी आँखों में तुम हो मेरी जान, दिल में तुम्हारी तस्वीर है। हमारी आँखों में तुम हो मेरी जान, दिल में तुम्हारी तस्वीर है। तुम्हारे लिए दिल तो क्या, तुम्हारे लिए दिल तो क्या, जान भी हाजिर है, जान भी हाजिर है।